हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल स्टडी फॉर यू में। आज मैं आपको फिर से माइक्रोवेव एंड रडार इंजीनियरिंग के MCQ लाया हूँ, क्योंकि हमारा एग्ज़ाम जो है वो अगला है रडार इंजीनियरिंग का। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले मैं जो भी वीडियो बना रहा हूँ, अगर आप लोग वीडियो देखते हैं तो उसका फीडबैक ज़रूर दिया करिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो उसे लाइक करिए, नहीं अच्छी लगती है तो उसे डिसलाइक करिए, लेकिन आप फीडबैक देना बहुत ही ज़रूरी होता है। अगर आप लोग फीडबैक नहीं देते तो हम लोग इससे डिमोटिवेट हो जाते हैं। चाहे कोई भी यूट्यूबर हो, आप किसी भी यूट्यूबर की अगर वीडियो देखते हैं तो उससे फीडबैक ज़रूर दीजिए। लाइक करना है तो लाइक कीजिए, डिसलाइक करना है तो डिसलाइक कीजिए। ठीक है, तो फीडबैक देना ज़रूरी होता है। तो चलिए हम लोग अपना स्टार्ट करते हैं कि फर्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। इन अ क्लिस्ट्रॉन एम्पलीफायर द इनपुट कैविटी इज कॉल्ड। जो हमारा क्लिस्ट्रॉन एम्पलीफायर होता है, ठीक है, तो उसमें इनपुट कैविटी को क्या कहते हैं। इनपुट कैविटी क्या होती है, जहाँ से हम लोग इनपुट देते हैं क्लिस्ट्रॉन एम्पलीफायर में। बंचर होती है, कैचर होती है, पियर्स गन एंड कलेक्टर होती है। तो जो हमारा क्लिस्ट्रॉन होता है, क्लिस्ट्रॉन एम्पलीफायर होता है, उसमें जो जहाँ से हम लोग इनपुट देते हैं वो हमारी होती है बंचर कैविटी होती है, और जहाँ से हम लोग आउटपुट लेते हैं वो हमारी कौन सी कैविटी होती है, कैचर कैविटी होती है। ठीक है, तो ये याद रखना। इसमें 2-3 क्वेश्चन बन रहे हैं, मैं आपको बता भी दे रहा हूँ। इसमें से ये पूछ सकता है कि जो हमारा क्लिस्ट्रॉन एम्पलीफायर में होता है उसमें कौन कौन से घटक यूज़ किए जाते हैं, कौन सा इसमें से नहीं यूज़ किया जाता है। तो हमारा हो जाएगा पियर्स गन। इसमें नहीं होते तो ऐसे सब ही हैं, लेकिन 2 क्वेश्चन आपके तो इम्पॉर्टेंट बन ही रहे हैं। ठीक है, तो इन दोनों को याद रखिएगा। विच ऑफ द फॉलोइंग इज़ नॉट अ ट्रैवलिंग वेव। इसमें इस क्वेश्चन में ये कह रहा है इनमें से कौन सा ट्रैवलिंग वेव ट्यूब की इक्वेशन नहीं है। ठीक है, फिर से मैं चलिए पढ़ लेता हूँ। विच ऑफ द फॉलोइंग इज़ नॉट अ ट्रैवलिंग वेव। इसमें से कौन सा ट्रैवलिंग वेव ट्यूब की इक्वेशन नहीं है। तो जो हमारी ट्रैवलिंग वेव ट्यूब होती है, ठीक है, जो हमारी ट्रैवलिंग वेव ट्यूब होती है उसमें क्या होता है, ये EM सिग्नल होता है, ये मतलब ये वोल्टेज होता है। ठीक है, और ट्रैवलिंग वेव ट्यूब में हमारा जो X होता है और T होता है, ये दोनों क्या करते रहते हैं, वैरी करते रहते हैं। तो जिस X और T वैरी करते हैं, इसमें देखिए X और T है, इसमें भी X और T है, इसमें भी X और T है, मतलब इसमें भी वैरी कर रहा है, इसमें भी वैरी कर रहा है, लेकिन इसमें केवल X वैरी कर रहा है। तो मतलब यही वाली जो इक्वेशन होगी वो क्या होगी, ये ट्रैवलिंग वेव ट्यूब को रिप्रेजेंट नहीं करेगी, ये ट्रैवलिंग वेव ट्यूब की इक्वेशन नहीं है। ओके, तो जब भी ट्रैवलिंग वेव ट्यूब से इक्वेशन पूछे तो अगर X और T वैरी करेंगे तो हमारी ट्रैवलिंग वेव ट्यूब की इक्वेशन हो जाएगी। तो 4th ऑप्शन हमारा सही है, ये नहीं होगा, इक्वल टू EM sin BX। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 3। इन अ 3 कैविटी क्लिस्ट्रॉन एम्पलीफायर द ऑक्सीलेटर आर एक्साइटेड इन। कैविटी क्लिस्ट्रॉन एम्पलीफायर में ऑक्सीलेशन किस में एक्साइटेड होते हैं। ठीक है, तो हमारा जो कैविटी क्लिस्ट्रॉन होता है उसमें 3 कैविटी क्लिस्ट्रॉन की बात कर रहे हैं, तो उसमें इनपुट कैविटी होगी, आउटपुट कैविटी होगी, और इन दोनों कैविटीज़ के बीच में क्या होता है, हमारे इंटरमीडिएट कैविटी होती है। और इंटरमीडिएट कैविटी में ही हमारे ऑक्सीलेशंस क्या होते हैं, जनरेट किए जाते हैं, और इसी में एक्साइट किए जाते हैं। और इनपुट कैविटी में हमारे ऑक्सीलेशंस जनरेट होते हैं। तो इंटरमीडिएट जो कैविटी होती है उसमें हमारे जो ऑक्सीलेशंस होते हैं, माइक्रोवेव ऑक्सीलेशंस होते हैं, वो क्या होते हैं, एक्साइट होते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर 4 देख लेते हैं क्या है। द विड्थ ऑफ अ रेडियो बीम फ्रॉम 1 मीटर डायमीटर पैराबोलिक एंटीना एट 10 हर्ट्ज इज़ अबाउट। कह रहा है कि हमको इस रेडियो या इस एंटीना की बीम विड्थ बतानी है जिसका डायमीटर क्या है, जिसका डायमीटर 1 मीटर है, जो कि पैराबोलिक है, पैराबोलिक एंटीना है, और कितनी फ्रीक्वेंसी पर ऑपरेट हो रहा है, 10 गीगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी पर ऑपरेट हो रहा है। तो बीम विड्थ के लिए एक फॉर्मूला होता है, आप लोगों को शायद पता होगा, 140 लैम्डा अपॉन डी होता है। ठीक है, तो हम लोग यहाँ पे ये वैल्यू रख देंगे 140। लैम्डा की वैल्यू नहीं पता, लेकिन हम लोगों को पता है लैम्डा इक्वल टू होता है C/F एंड डी। देन रख दो यहाँ पे 140 इंटू C क्या है, लाइट वेलोसिटी ऑफ लाइट 3 × 10⁻⁻⁴
8/d हमारा डायमीटर कितना दिया 1 मीटर इंटू फ्रिक्वेंसी कितनी है 10 गीगाहर्ट्ज़ 10 की पावर। तो हम इस पूरे को सॉल्व करेंगे तो हमारा आ जाएगा 4.2 आएगा। तो हम लोग इसमें 4.2 तो है नहीं, तो हम लोग इसको अप्रॉक्सीमेट 5 डिग्री कह देंगे। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन 5 डिग्री सही हो जाएगा। ओके, आई होप आप लोगों को इतने क्वेश्चन समझ में आएंगे। अगर आपको ये क्वेश्चन ठीक लग रहे हो तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए। तो आपके कॉलेजेस में कई सारे फ्रेंड्स होंगे, उनके पास शेयर कीजिए ताकि उनको भी ये क्वेश्चन मिल सके, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। सिलेबस के बाहर से कोई सा भी क्वेश्चन नहीं है और आपको ये क्वेश्चन इतनी जल्दी कहीं मिलेंगे भी नहीं। इसलिए मैं आप लोगों से कह रहा हूँ कि इसे आप इन क्वेश्चन को शेयर कीजिए। ओके, तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 क्या कह रहा है, देखिए द फैब्रिकेशन ऑफ माइक्रो स्ट्रिप लाइन इज़ डन बाय, मतलब जो माइक्रो स्ट्रिप लाइन होती है उसका फैब्रिकेशन किसके द्वारा डन होता है। फोटो इचिंग, प्रिंटेड सर्किट टेक्निक, ऑक्सीडेशन एंड क्लैडिंग। तो जो हमारी माइक्रो स्ट्रिप लाइन होती है उसका फैब्रिकेशन PCT मतलब प्रिंटेड सर्किट टेक्निक के द्वारा किया जाता है। तो हम लोग उसे PCT कहते हैं, प्रिंटेड सर्किट टेक्निक। ओके, क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं क्या है। विच ऑफ द फॉलोइंग डिवाइस यूजेज अ स्लो वेव स्ट्रक्चर, इसमें से कौन सी, ये जो दी है इसमें से कौन सी स्लो वेव स्ट्रक्चर का यूज़ करती है, कौन सी डिवाइस है जो स्लो वेव स्ट्रक्चर का यूज़ करती है। ऑप्शन है क्लिस्ट्रॉन टू कैविटी एम्पलीफायर, क्लिस्ट्रॉन मल्टी कैविटी एम्पलीफायर, रिफ्लेक्स क्लिस्ट्रॉन ऑक्सीलेटर एंड TWT ट्रैवलिंग वेव ट्यूब। ठीक है, TWT ये याद रखिएगा, इसका फॉर्म याद रखिएगा। ट्रैवलिंग वेव ट्यूब हमारा जो होता है वो स्लो वेव स्ट्रक्चर का यूज़ करती है, ये एक वैक्यूम ट्यूब। ठीक है, ये आप ये याद रखिएगा। और इसमें हेलिक्स भी आते हैं, हेलिक्स का यूज़ किया जाता है। ठीक है, तो ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 7 देखते हैं क्या है। कह रहा है आ वेव गाइड सेक्शन इन अ माइक्रोवेव सर्किट एक्ट एज अ, जो वेव गाइड सेक्शन में माइक्रोवेव सर्किट किस तरह से वर्क करते हैं, एक्ट करते हैं, किस तरह से। LP फिल्टर मतलब लो पास फिल्टर, बैंड पास फिल्टर, HP हाई पास फिल्टर एंड बैंड स्टॉप फिल्टर। तो जो हमारी वेव गाइड होती हैं वो किसकी तरह से वर्क करती है, हाई पास फिल्टर की तरह से वर्क करती है। मतलब कि हमारा यहाँ पे C ऑप्शन सही है, हाई पास फिल्टर। लेकिन हाँ, एक बात मैं आपको और बता दूँ, जो हमारी ट्रांसमिशन लाइन्स होती हैं, ट्रांसमिशन लाइन वो किस तरह से वर्क करती हैं, आप उसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि वो किस तरह से वर्क करती हैं। ओके, नहीं बता होगा तो मैं अगले वाले में बता दूंगा कि ट्रांसमिशन लाइन किस तरह से वर्क करती हैं। तो चलिए हम लोग आगे क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्या है, क्वेश्चन नंबर 8 है। कह रहा है द रेडियो ऑफ रेडिएशन इंटेंसिटी इन अ गिवन डायरेक्शन फ्रॉम एंटीना टू द रेडिएशन इंटेंसिटी ओवरऑल डायरेक्शन इज़ कॉल्ड, मतलब जो रेडियो के रेडिएशन की इंटेंसिटी है किसी डायरेक्शन में जो एंटीना के द्वारा दी जा रही है, रेडिएट की जा रही है, एंड रेडिएशन इंटेंसिटी ओवरऑल डायरेक्शन, और उसकी रेडिएशन इंटेंसिटी जो कि सभी डायरेक्शन में दी जा रही है, तो उसको हम लोग क्या कहेंगे। ऑप्शन क्या क्या है, डायरेक्टिविटी, B रेडिएशन पावर डेंसिटी, C गेन ऑफ एंटीना एंड D एरे फैक्टर। तो जो भी हमारा रेडिएशन इंटेंसिटी इन अ गिवन डायरेक्शन, मतलब किसी एक विशेष दिशा में जो रेडिएट की गई एंटीना की इंटेंसिटी होती है और उसके सभी दिशाओं में रेडिएट की गई इंटेंसिटी का अनुपात क्या कहलाता है, डायरेक्टिविटी कहलाता है। तो हमारे यहाँ पे डायरेक्टिविटी सही हो जाएगा। ओके, अगर बात करें रेडिएशन पावर डेंसिटी क्या होती है, तो रेडिएशन पावर डेंसिटी हमारी क्या होती है, पावर रेडिएट बाय यूनिट ऑफ सॉलिड एंगल। ओके, तो ये हमारा रेडिएशन पावर डेंसिटी होती है। गेन ऑफ एंटीना क्या होता है, किसी भी एक डायरेक्शन में जो आइसोट्रोपिक एंटीना के द्वारा जो भी पावर रेडिएट की जाती है उससे हम लोग क्या कहते हैं, गेन ऑफ एंटीना कहते हैं। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 9, इक्विवेलेंट सर्किट रिप्रेजेंटेशन ऑफ एन एंटीना, जो मतलब एंटीना को रिप्रेजेंट करने वाला इक्विवेलेंट सर्किट क्या होता है। तो जो भी एंटीना को रिप्रेजेंट करने वाला इक्विवेलेंट सर्किट होता है वो सीरीज RLC सर्किट होता है। यहाँ पे ऑप्शन ए सही है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 है इफेक्टिव नॉइस टेम्परेचर TE इन टर्म ऑफ नॉइस। ठीक है, इफेक्टिव नॉइस टेम्परेचर TE इन टर्म ऑफ नॉइस फिगर।
तो यहाँ पे क्या है t इक्वल टू T0, तो यहाँ पे ये फर्स्ट वाला ही ऑप्शन सही है, क्योंकि जो TE और F में जो रिलेशन होता है वो यही होता है, TE इक्वल टू T0 F-1। ठीक है, TE क्या होता है, टेम्परेचर होता है, और ये इफ़ेक्टिव नॉइज़ होता है। तो ये याद रखिएगा, इसमें रिलेशन ऐसे भी बन सकता है, TE इक्वल टू T0 + 1 इक्वल टू F। तो आपको ये दोनों याद रखने हैं। ओके, ये भी पूछ सकता है और इस तरह से भी पूछ सकते हैं, दोनों वही उसी को रिलेट कर रहे हैं। आप लोग इतने समझदार नहीं हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या है, लीनियर एंटीना हैविंग लेंथ लेस देन λ/8 इज़ कॉल्ड एज, मतलब लीनियर एंटीना जिसकी लेंथ क्या होती है, λ/8 से कम होती है, उससे हम लोग क्या कहते हैं, शॉर्ट मोनोपोल, शॉर्ट डाइपोल, हाफ वेव डाइपोल एंड क्वाड्रेचर वेव मोनोपोल। तो जो शॉर्ट डाइपोल होता है इसकी जो लेंथ होती है λ/8 से कम होती है, तो यही वाला हमारा ऑप्शन सही है। अगर हम इन सब की बात करें तो इसकी जो लेंथ होती है वो λ/2 से कम होती है, शॉर्ट डाइपोल की λ/2 से कम होती है। इसमें 4 क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ। जो हाफ वेव डाइपोल होता है इसकी λ/2 ही होती है, इक्वल होती है λ/2 के, इस ठीक है, ये कम होती है, इसमें ये कम होती है। और इसमें जो क्वाड्रेचर वेव मोनोपोल होता है इसकी जो लेंथ होती है वो λ/4 से कम होती है। तो मैंने इसमें आपको 4 क्वेश्चन बता दिए हैं, तो याद रखिएगा इन चारों क्वेश्चन को। लेकिन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमारा ऑप्शन ए सही है, शॉर्ट मोनोपोल। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्या कह रहा है, लीनियर एंटीना हैविंग लेंथ लेस देन λ/8। ओ, मैंने दोनों क्वेश्चन सेम 2 बार लिख दिए हैं। ठीक है, सेम वही है, आप इसमें बता सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 13 देखते हैं। क्या है, द एंगुलर डिस्टेंस बिटवीन 2 सक्सेसिव नल्स ऑफ मेन लोब्स इज़ कॉल्ड एज। कह रहा है कि हमें एंगुलर डिस्टेंस बतानी है 2 मेन लोब्स के बीच में। जैसे ये है, ये एक लोब है और एक ये लोब है, तो इसके और ये जैसे ऐसे निकले होते हैं ना, तो ये हमारे साइड लोब होते हैं। तो हमें इसके बीच के एंगुलर डिस्टेंस बतानी है कि एंगुलर डिस्टेंस क्या होती है, लोब इज़ कॉल्ड एज। तो जो इसकी एंगुलर डिस्टेंस होती है उससे हम लोग फुल नल बीम विड्थ कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन हमारा ऐसे हो जाएगा, फुल नल बीम विड्थ। अब आगे कह रहा है, इफ़ बीम विड्थ ऑफ द एंटीना इंक्रीज देन डायरेक्टिविटी। कह रहा है किसी भी एंटीना की अगर बीम विड्थ को क्या कर दिया जाए, इंक्रीज़ कर दिया जाए, तो उसकी डायरेक्टिविटी क्या होगी। तो जो बीम विड्थ होती है उसमें एक रिलेशन होता है डायरेक्टिविटी और बीम विड्थ में, कि जो डायरेक्टिविटी होती है वो 4π इक्वल टू बीम विड्थ या बीम एरिया या बीम विड्थ के इक्वल होता है। बीम एरिया भी बीम विड्थ ही होता है। तो अगर हम लोग देखो यहाँ पे इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का है, मतलब एक चीज़ जब घटेगी तो दूसरी क्या होगी, बढ़ेगी। तो वही कह रहा है कि अगर हम लोग एंटीना बीम विड्थ को बढ़ाते हैं तो डायरेक्टिविटी क्या होगी, डिक्रीज़ होगी। तो मतलब यहाँ पे हमारा ऑप्शन ए सही है, डिक्रीज़। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाउ आर द डायरेक्टिविटी एंड इफेक्टिव अपर्चर आर रिलेटेड टू ईच अदर। कह रहा है डायरेक्टिविटी और इफेक्टिव अपर्चर किस तरह से रिलेट करते हैं एक दूसरे से। तो इसके लिए भी एक फार्मूला होता है, ए इफेक्टिव अपर्चर इक्वल टू d λ/4πr स्क्वायर। ठीक है, ये डायरेक्टिविटी हो गई ये। तो इसमें रिलेशन कैसा होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। ठीक है, तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, यहाँ पे आंसर नंबर बी सही हो जाएगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। तो ये थे हमारे 15 क्वेश्चन। आई होप आप लोगों को समझ में आए होंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा, ना अच्छी लगे तो डिसलाइक करिएगा, ये आपके ऊपर है। अगर कुछ भी नहीं करेंगे तो वैसे मेरा कुछ नहीं जाएगा। चलिए मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक कि खुश रहिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, पढ़ते रहिए, एग्ज़ाम की तैयारी करते, नकल बिल्कुल मत करिएगा।